सोचा है एरोप्लेन के पंखों पर एक तरफ लाल लाइट और दूसरी तरफ हरी लाइट क्यों होता है? क्या ये बस शौक के लिए है? अगर आपको पता है तो कमेंट्स पर जरूर बताएं, और अगर नहीं तो जानने के लिए ये वीडियो अंत तक देखिए। दरअसल ये लाइट हवा पे एरोप्लेन का जीपीएस का काम करती है। लाल लाइट हमेशा बाएं पंख पर होती है और हरी लाइट दाएं पंख पर। ये दूसरे प्लेन के पायलट को बताती है कि एरोप्लेन किस डायरेक्शन से आ रहा है और किस तरफ जा रहा है। ये सिंपल सी लाइट हवा में ट्रैफिक कंट्रोल करने का काम करती है और बड़े दुर्घटना होने से रोकती है। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसे मोर इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए।